ये 2017 मॉडल बाइक हमारे पास सर्विस आई है और देख सकते हो आप बाइक की कंडीशन। ये एयर फिल्टर की कंडीशन है और ये बंदा हमारा कर रहा है व्हील। देख सकते हो ये व्हील की बेरिंग की कंडीशन देख रहा है। लाइनर इसके उधर रखे हैं, लाइनर ख़त्म है, मगर अभी देखते हैं भैया क्या डलवाते हैं क्या ना डलवाते हैं, ये उन पर डिपेंड है। ये 2017 मॉडल बाइक है, HF डिलक्स। सर्विस हो रही है इसकी, देख सकते हो हमारे यहाँ सर्विस कैसी होती है। आप फुल वीडियो पर बने रहे। देख सकते हो गाइस, इस तरीके से एयर गन से पूरी सफाई होती है हमारे यहाँ। कुछ इस तरीके से पूरी साफ़ सफाई होती है, उसके बाद में हमारे यहाँ फिटिंग चालू होती है। देख सकते हो आप। देख सकते हो गाइस, इस तरीके से कुछ भी साफ़ सफाई होती है। और भैया के एयर फिल्टर की कंडीशन देखिए आप। ठीक है गाइस, अब हम इसकी साफ़ सफाई करते हैं। देखिए गाइस, बेरिंग के अंदर बंदा डाल रहा है पूरा ग्रीस। देख सकते हो आप। कुछ इस तरीके से ग्रीस लगाते हैं कि एक साइड लगाते हैं और दूसरी साइड देखते हैं, पूरा फोड़ देते हैं ग्रीस को आर पार। देख सकते हो ये हो चुका है ग्रीस, देख सकते हो आप। ये इस तरीके से बाहर के साइड के बॉटम को पोंछना चाहिए, वरना वो सीट को ख़राब कर देता है। देख सकते हो। देखिए फिटिंग हो चुका है बेरिंग। गाइस सेल की साफ़ सफाई। ये हाफ एक्सल। देख सकते हो इसकी भी कुछ इस तरीके से साफ सफाई होती है। ये गुल्ली। इस पैकेट हो चुका है कंप्लीट। देखिए गाइस, हम क्या है कि गाड़ी को पूरी ओपन खुली धोते हैं, इसलिए हम ज़्यादा यहाँ पे घासलेट डीजल का इस्तेमाल नहीं करते, ज़्यादा धोया चोई नहीं करते। अभी हम गाड़ी धोएंगे तो ये पूरा धुल ही जाएगा ऑलरेडी, इसलिए हम सिर्फ उतनी दूर साफ़ कर लेते हैं और इसको कस देते हैं। गाड़ी पूरी ग्राहक को क्लियर साफ़ सफाई से मिलेगी। हमारे पास क्या है, गाड़ी धोने की साधन है और हम ओपन गाड़ी धोते हैं, पूरी खुली गाड़ी धोते हैं। देखिए बंदे ने कस दिया है। इस पैकेट रिटर्न। देख सकते हो गाइस आगे फिटिंग करने की। देख सकते हो गाइस, इस तरीके से फिटिंग चालू हो चुकी है व्हील के बेरिंग की भी। भैया हमारा नॉलेजमेंट बंदा है, इसलिए हथौड़ी से डायरेक्ट कर रहा है। आप या तो बराबर बेरिंग रखें या ऊपर लकड़ी का गुल्ला रख के फिर फिटिंग करें, है ना, वरना आप नुकसान कर सकते हो। गुल्ली को इस तरीके से साफ़ करें। जो जिस साइड आपने ग्रीस लगाया था उसे अंदर करें और जिस पे नहीं ग्रीस लगाया वो साइड को बाहर करें। ठीक है गाइस, ये व्हील भी कंप्लीट हो चुका है। अभी जो साइड के ऊपर ग्रीस नहीं लगाई उसे फुल करके ग्रीस लगाएंगे।
देख सकते हो गाइस, ये ग्रीस लग चुका है। तो पहली साइड, दूसरी साइड भी पलटा के फिर लगाते हैं। दोस्तों थोड़ी लाइनर में मिस्टेक थी, मगर भैया लाइनर नहीं डलवा रहे हैं। इन्हें हम ब्रश लगा के सफाई करके और वापस से फिट करेंगे। गाड़ी वाले भैया का, ओनर का मानना है कि अभी मेरे लाइनर और चलेंगे। ठीक है गाइस, यहाँ पे हल्का हल्का स्प्रिंग के ऊपर ग्रीस अप्लाई करें आप, ग्रीस लग जाएगा आपका। तो ये बरसात में बजेंगे नहीं। एक आवाज़ आती है जो चूचू चूचू, वो आवाज़ नहीं आएगी। देखिएगा ये ड्रम रबर लग रहे हैं पूरे, ये चारों ड्रम रबर लग चुके हैं। इस तरीके से फिटिंग करना, चारों ड्रम रबर अगर अच्छे हो तो, और अगर ख़राब हो तो ये नए डालें। ये भैया के अच्छे थे इसलिए हमने ये डाले हैं रिटर्न। देख सकते हो गाइस, एक्सल पे ग्रीस लग चुका है और ये व्हील चढ़ा रहे हैं भैया। ठीक है, व्हील चढ़ चुका है, देख सकते हो आप। ठीक है गाइस, इस तरीके से आप व्हील को कस दिया जाएगा। सेटिंगें मिला के सब, चेन की, ब्रेक की, सभी की सेटिंग मिलाई जाएगी और फिर इसे टाइट किया जाएगा। गाइस जैसे आप देख सकते हो एयर फिल्टर की कैसी कंडीशन है, बिल्कुल डैमेज कंडीशन है। और एयर फिल्टर तो डालना ज़रूरी हो गया है। अगर गाड़ी वाले भैया नहीं भी बोले तब भी हमें डालना पड़ेगा ये एयर फिल्टर। देख सकते हो आप, कंडीशन पूरी डैमेज पड़ी है। और देख सकते हो ये चूहों की देन है भैया को, जो पूरे कपास को इसके अंदर खींच के ले आए हैं। और कंडीशन देख सकते हो एयर फिल्टर की आप पूरी किस तरीके से डैमेज पड़ी है। ठीक है गाइस, हम इसे फिर से न्यू करते हैं। हमारा बंदे को न्यू लगी है, जा रहे हैं। देख सकते हो गाइस, इस तरीके से कुछ साफ़ सफाई होती है हमारे यहाँ। देख सकते हो गाइस, कुछ इस तरीके से पूरी बक्सा क्लियर हो चुका है। पूरा क्लीन चीज़ हमने कर लिया है, बिल्कुल एकदम साफ़ सफाई कर ली है। और अब इसके अंदर हम एयर फिल्टर फिटिंग करने वाले हैं। तो देख सकते हो गाइस, इसमें हम स्टील बड कंपनी का एयर फिल्टर यूज़ करने वाले हैं। देख सकते हो ये स्टील बड कंपनी का एयर फिल्टर कुछ इस तरीके से होता है। ओरिजिनल को टक्कर देने वाली चीज़ है ये। ठीक है गाइस।
हाँ बताइए को वो छोरा अपना जमा का नहीं सका अपना देख सकते हो भाई इस तरीके से कुछ साफ सफाई हो रही है। ये तो गाइस आदमी बहुत मुश्किल कुर्सी पे खड़े हो जिसको कुर्सी लगा देंगे। हाँ तो समझो आज तो यार कान वो भाई खूब उठी कर हुआ हूं कर चारा तकलीफ ना होना मुझे तो खड़ो आप बेचारे बताओ जो मगर तो ओका अपन बुले ले कि ना देख सकते हो गाइस इस तरीके से कुछ फिटिंग होती है फिल्टर की, जैसे अभी हमने की। आओ आओ लाक यहाँ पे होता है, यार बुले लेकर आखिर ना बुले ले आकर यहाँ अंदर लाक होता है, देख सकते हो। लाक में आपको लाक लगाना है, तभी आपकी पूरी फिटिंग होगी सही साट। अब पक्की बात कर लेते हैं। देख सकते हो गाइस इस तरीके से कुछ कवर को भी आपको बिल्कुल साफ़ सफाई करना है, बिल्कुल एकदम क्लियर करना है, उसके बाद में आपको फिटिंग करना है। कुछ इस तरीके से फिटिंग होगी। ये लाक है, ये लाक में लाक को आपको इस तरीके से लगाना है और स्क्रू टाइट करना है, स्क्रू फिर टाइट करना है। हम लोग खर्चे की बात बोलो, खर्चे में एक आदमी रख रहा है क्या भैया? मैं सारी बात अभी हम करा तो आप बात देख रहे हैं तो पूरे लगने लगे आओ एजेंट से सारी बात करा रहे हो। आओ हाँ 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 अरे बिजली तो मोबाइल बाहर में बात आराम जो नादरा की जो छोटी पता वो कैसे का जुगाड़। हाँ तो वो बताओ फोटो भेजो छोड़ा। हाँ इनको छोरी साथ में जो हाँ छोरी साथ में छोरी साथ में आओ आओ हो जाएगा जाता है ठीक है गाइस इस तरीके से सभी स्क्रू टाइट कर ले पांचों, तो आपका एयर फिल्टर हो चुका है कंप्लीट। कहीं नहीं कहीं पैसा जो नादरा जो लगा आपने तो योग मिलने तो किसको फोन आयो कहीं भी मालिक सही साढ़े उस बात अगला कर देंगे। अच्छा महाराज जी बोलिएगा। ठीक है भैया, ये भैया ने ये सीट कवर पसंद किया है, इस तरीके से देख सकते हो आप। प्लेन सीट कवर पसंद किया है ये बाइक के ऊपर। ठीक है हम डालते हैं ये कवर। क्लियर होती टाइल भी दियो इधर टाइल दिया अंदर ही वो
सकते हो गाइस, इस तरीके से कुछ फिटिंग होती है हमारे पास। ठीक है गाइस, गाड़ी की सर्विस भी हो चुकी है, सीट कवर भी डल चुका है, एयर फिल्टर भी डल चुका है और फुल सर्विस भी हो चुकी है और अभी गाड़ी वाश होने जा रही है। देख सकते हो गाइस, तीनों गाड़ी एक साथ लगा ली गई है। ये एक गाड़ी हमारी सर्विस की लगी है और ये 2 गाड़ी वाश होने आई है, वो लगी है। देख सकते हो तीनों बाइक एक साथ लगा ली गई है। कुछ इस तरीके से वाश हो रही है। ये हमारा वॉशिंग सेंटर है। ये हमारी मशीन है और इससे एक ही मोटर से हम 2 चलाते हैं। ये हमारी मशीन है, देख सकते हो। ये सिस्टम हमने खुद ने बनाया है, जुगाड़ बनाया है। जब हवा भरना रहती है हमारे पास कंप्रेसर भी है, एयर गन। गाइस, अगले व्हील की व्हील ग्रीसिंग हो चुकी है, लाइनर भी साफ हो, व्हील फिटिंग हो रहा है। ये एक्सल को ग्रीस भी हो रहा है।